कप सिरप चालाण बेले धरिला टाउन पुलिस 200 बोतल कप सिरप जबत जड़े गिरफ अभियुक्त हेले गेट सरपरपड़ार सुनील बच्छा एने एक सांबादिक सम्मेलन में सूचना देते एसडीपीओ। सूचना अनुसार आज सकाळे सुनील और तार अन्य जड़े सहयोगी एक स्कूटी रे कप सिरप चालाण करुवा नहीं पुलिस खबर पाइथिले। एहापरे कदमपड़ारे सेमानंकु धरी गाड़ी जांच करिबारु कप सिरप रहितबा देखिबाकु मिलिथिला। गाड़ी और कप सिरप को जबत करी अभियुक्त को धरी टाउन थाना को अणा जाइथिला। जबत कप सिरप आनुमानिक बजार मूल्य 60 रु 70 हजार टंका हेबो बोली कहा जायछि। अभियुक्त को कोर्ट चालाण कराजिबो बोली एसडीपीओ सूचना दैछन्ते। बलांगीर टाउन थाना पुलिस गोटे विशेष सूत्र खबर पाइले जे आमर जो विष्णुमुंडा जीवा रास्तार कदमपड़ा छक अच्छी से दुई जन कप सिरप ट्रांसपोर्ट करके जाऊँगी से मैंने पब्लिक के बिकापी कप सिरप नहीं जाऊँगी। से इनफर्मेशन अनुसार आईआईसी और टीम रेड करथिले से कदमपड़ा छकरे दुई जन को से माने धरिया पे चेष्टा करथिले। जड़े सेठू फेरार होता आउ जड़े धरा होता ता पाखु आम 200 बोतल कप सिरप जोटा कि कोडेन फॉस्फेट आमर ये कौच ताकू जबत करथिले। आउ गोटे आक्यूज अरेस्ट होता ता ना सुनील बाछा बोली अरेस्ट करथिले। ताठार गोटे मोबाइल जबत करचंदी आ गोटे स्कूटी होंडा एक्टिवा स्कूटी जबत होईची एवं ताकू कोर्ट चालान करा जिवो। नहीं सेटा तो तदंत पर जना पड़िबो। वर्तमान आम प्रिलिमिनारी स्टेज रे से जिनस कहि परिबुनी तेणु आम तदंत पर आम ताकू आपन प्रकाश करूँ। से 200 बोतल आनुमानिक मूल्य जहाँ वर्तमान 60-70 हजार टंका जना पड़ुची। बलांगीर गुप्तेश्वर पृष्टि रिपोर्ट खबर ओडिशा।